अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप तमाम दोस्तों का हमारे कास्मी शिफा चैनल में इस्तकबाल है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है, पिछले काफ़ी दिनों से ऑनलाइन आपकी मदद और सेवा हम करते हुए आ रहे हैं। दुआ करें इसी तरह आगे भी आपकी मदद और सेवा हम करते रहें और आपकी खिदमत में इसी तरह से हम नई नई दवाओं की जानकारी लेकर पेश करते रहें। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ख़ास और अहम होने वाली है, इसलिए आपसे दरख्वास्त है कि आप वीडियो में आखिर तक पूरे बने रहें और वीडियो को आखिर तक पूरा देखें। जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम होने वाली है, बहुत ख़ास होने वाली है। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे खंजरा का वर्म होना, आवाज़ का बैठ जाना और जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इस दवा के बारे में। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ें इससे पहले आपसे अपील है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो में आखिर तक बने रहें। दोस्तों, अब बात करते हैं कि बीमारी क्यों होती है। दोस्तों, आपको बताते चलें, नज़ला व ज़ुकाम की नज़लावी रतूबत जब हलक में गिरकर खंजरा और खंजरा में वाक़ आवाज़ की डोरियों पर असरअंदाज होती है तो वो मुतवर्रम हो जाती हैं, जिसकी वजह से मकाम खंजरा में दर्द होता है, भारीपन की शिकायत रहती हैं, आवाज़ में ख़राबी पैदा हो जाती है, कभी कभी आवाज़ बैठ कर गायब सी हो जाती है। इसी तरह ज़्यादा ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल करना या खट्टी चीज़ों का इस्तेमाल करना, तेज़ मिर्च मसालों का इस्तेमाल करना, तेज़ आवाज़ में बात करना, इसकी वजह से भी ये शिकायत पैदा हो जाती है, यानी आवाज़ बैठ जाती है, गला ख़राब हो जाता है। दोस्तों, अगर आपको भी इस तरह की शिकायत है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास होने वाली है। दोस्तों, आपको बताते चलें, ये दवा सिबज़र कंपनी की है। ये सिबज़र लहू के सपिस्ता ख़यार शंबरी ये गले की ख़राश से आपको छुटकारा दिलाने में आपकी मदद करेगी। इसी के साथ साथ आपको बताते चलें, ये सिबज़र लहू के सपिस्ता ख़यार शंबरी सूखी खांसी के लक्षणों में भी सुधार करने में बहुत ज़्यादा लाभकारी और फ़ायदेमंद है। इसी के साथ साथ में अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो ये मतली और उल्टी के लिए भी बहुत ज़्यादा लाभकारी और फ़ायदेमंद मानी जाती हैं। इसी के साथ साथ में सिबज़र लहू के सपिस्ता ख़यार शंबरी गले की जलन को भी दूर करने में आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी और फ़ायदेमंद होगी। बताते चलें, सिबज़र लहू के सपिस्ता ख़यार शंबरी ब्रोंकाइटिस और एलर्जिक राइनाइटिस से लड़ने में आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी और मददगार होगी। इसी के साथ साथ में नज़ला, ज़ुकाम, सर्दी, खांसी की एक मशहूर व बेजोड़ यूनानी औषधि है। बताते चलें, सिबज़र लहू के सपिस्ता ख़यार शंबरी गले की जलन को प्रभावी तौर से दूर करने में मदद करती हैं। सिबज़र लहू के सपिस्ता ख़यार शंबरी सांसों की दुर्गंध का इलाज करने में बहुत ज़्यादा लाभकारी और फ़ायदेमंद है। इसी तरह ये ब्रोंकाइटिस और एलर्जिक राइनाइटिस से लड़ने में बहुत ज़्यादा लाभकारी और उपयोगी मानी गई है। बताते चलें, सिबज़र लहू के सपिस्ता ख़यार शंबरी नज़ला, ज़ुकाम, सर्दी, खांसी की एक मशहूर और बेजोड़ यूनानी दवा है। सिबज़र लहू के सपिस्ता ख़यार शंबरी गले की ख़राश को भी ठीक करती हैं, टॉन्सिल और गले की सूजन में भी लाजवाब और फ़ायदेमंद है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो गले में किसी भी तरह का इन्फेक्शन या सूजन हो, उससे आपको छुटकारा दिलाने में बहुत ज़्यादा आपकी मदद करेगी। सिबज़र लहू के सपिस्ता ख़यार शंबरी को जो सामान्य खांसी, सर्दी, बहती नाक, नाक की भीड़ और गले की खराश के लिए एक हर्बल पूरक के रूप में काम करती है। बताते चलें, सिबज़र लहू के सपिस्ता ख़यार शंबरी की अगर बात करें तो ये सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, गले की खराश, टॉन्सिल जैसी बीमारियों के लिए एक बेजोड़ दवा है। दोस्तों, यूँ तो कंपनी ने इसके बहुत से फ़ायदे बयान किए हैं, लेकिन आपके सामने हमने जो फ़ायदे बताए हैं ये भी बहुत काफ़ी हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके इस्तेमाल की। तो आपको ये सुबह और शाम इस्तेमाल करनी है। 10 ग्राम आपको ये लहू के सपिस्ता लेनी है 125 मिलीलीटर अर्के गाँव ज़बान के साथ में, या आप गर्म पानी के साथ भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, आपको कोई भी परेशानी है तो आप इस वीडियो के आखिर में नज़र आने वाली वीडियोस को देखकर फ़ायदा उठाने की ज़रूर कोशिश करें। इसके अलावा आप हमारे चैनल पर जा सकते हैं, आपको हमारे चैनल पर बहुत सी वीडियोस मिलेंगी, उनसे भी आप मदद ले सकते हैं।
दोस्तों आपको बताते चलें, हमारे द्वारा बताई गई कोई भी दवा इस्तेमाल करने से पहले आप हमसे या अपने करीबी डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें। दोस्तों अगली वीडियो आपको किस ताल्लुक़ से चाहिए आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं, और इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है आप हमें ये भी कमेंट कर ज़रूर बताएं। तो दोस्तों आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट कर जरूर बताएं। हमारी वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। हाँ दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए हम बताते चले, परेशानी आप हमें शेयर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज मेहरबानी फरमाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कर दें। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।